हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में मैं आपको गैस लाइटर रिपेयर करना सिखाऊंगा। दोस्तों, ये हमारे पास गैस लाइटर है। इसमें प्रॉब्लम क्या हुई है कि ये हमारा पानी में गिर गया है, जिस वजह से ये हमारा चल नहीं रहा। देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए देखिए देखिए, कभी चलता है कभी नहीं चलता। देखिए चला, देखिए देखिए, अभी नहीं चला। कभी चलता है कभी नहीं चलता है, इसमें ये प्रॉब्लम है। तो अब हमें इसको क्या करना है, हमें इसको खोलकर साफ़ करते हैं। यहाँ सबसे पहले हमें यहाँ से खोलना है। देखिए, हमने यहाँ से खोला। और दोस्तों, आपने जिस तरह से खोलना है उसी तरह आपने इसको फिटिंग भी करना। देखिए, ये सबसे पहले ये आ, उसके बाद ये पाइप आई पीवीसी जो लगी है हमारे पास कुटकी। और अब हमें इसको निकालना है। देखिए यहाँ से, तो आप इस तरह की कोई, देखिए ये आपका निकल जाएगा। देखिए निकला। देखिए देखिए, ये वाशर है, इसके अंदर एक वाशर और होगी। देखिए कई दोस्तों, किसी किसी में एक वाशर होती है, किसी में ये इसमें दो हैं, किसी में एक ही होती है। देखिए देखिए दोस्तों, कितनी डस्ट है इसके अंदर। देखिए देखिए, ये देखिए दोस्तों, इसमें कितनी डस्ट है। देखिए देखिए, ये पानी की वजह से पूरी जंग लग चुकी है। देखिए, और देखिए इसमें देखिए दोस्तों, कितनी डस्ट है। देखिए, जो ये कार्बन की वजह से ये हमारा जो गैस लाइटर है वो पूरी तरह से वर्क नहीं करता। सबसे पहले तो हमें इसे कपड़े से साफ़ करना होगा। देखिए, इसको अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे, उसके बाद ही हम इसको खोल कर साफ़ कर। सबसे पहले तो हम इसको क्लीन कर लेते हैं पहले। देखिए, जो हमारी इसमें डस्ट वगैरह जो कुछ, कई बार क्या होता है, हमारे ये गैस लाइटर हमारे गैस चूल्हे के पास पड़ा होता है, चाय उबल जाती है, उसी वजह से भी ये चाय वगैरह दूध वगैरह इसमें चला जाता है। तो इसमें अगर पानी चला जाएगा तो ये ख़राब हो जाएगा। देखिए, हमने इसको साफ़ की। हमें सभी पार्ट्स को अच्छी तरह साफ़ करना है। देखिए हमें इसको अंदर से भी अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। इसको आपने अच्छी तरह से अंदर से भी क्लीन करना है। देखिए, जिससे कि हमारा ये प्रॉपर अच्छी तरीके से वर्क करे। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखिए, हमने सभी पार्ट्स को क्लीन कर लिया है। देखिए, तो अब हम इसको फिटिंग करेंगे। देखिए, अगर आपको इसमें खोलने में थोड़ी दिक्कत है तो जिस तरह से आपने खोला है, जैसे ये पहले आया उसके बाद ये आया, तो आप उस तरह इसको रख कर फिटिंग कर सकते हैं। देखिए देखिए, इसको इसमें ये कार्बन होता है। देखिए, हमें इसे भी साफ़ करना होगा। देखिए इसको आराम से देखिए, हमें इसको आराम से निकालना है। ज़्यादातर प्रॉब्लम इसमें यही आती है दोस्तों, इसमें पानी वगैरह की। देखिए, हमें इसे भी अच्छी तरह से क्लीन करना है। देखिए देखिए, ये वाशर है, इसको भी हमने अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है।
देखिए इस पर भी कितनी डस्ट है। देखिए ये कार्बन, ये जो कार्बन जम जाता है जब, उसकी वजह से ये हमारा पूरा प्रॉपर वर्क नहीं करता। देखिए हमें सभी पार्ट्स को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना। देखिए अब हमारे सभी पार्ट्स अच्छी तरह से क्लीन हो चुके हैं। तो हमें इस तरह, जिस तरह मैंने खोला उसी तरह हमने इसको डाला। देखिए इस तरह से हमने इसको फिटिंग किया। और ये देखिए इस तरह से हमने जिस तरह से खोला है उसी तरह से आपने ध्यान रखना है, उस तरह से फिटिंग कर दें। देखिए अब हमारी जो वाशर है यहाँ पे इसने हमें लगाकर, देखिए इस तरह से हमने इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये आराम से, देखिए आराम से अंदर चली जाएगी। देखिए ये देखिए दोस्तों, आपको दिख रहा होगा। देखिए पूरा परफेक्ट इसमें सही आ चुकी। देखिए पूरी, तो इस तरह देखिए हमने दाब दी। और अब हमें ये जो हमारा पीवीसी की निकाली थी गुटकी, ये निकालनी थी। इस तरह लगाई और ये हमें ये लगाया, उसके बाद ये लगी और हमने इसको इस तरह से हमने इसको टाइट कर देना है। देखिए हम आपको चला कर दिखाता हूँ। देखिए आपको मैं दिख रहा होगा। देखिए अब देखिए कितनी अच्छी तरह स्पार्क कर रहा है। पहले जो क्या था कि कभी स्पार्क करता था कभी नहीं करता, तो इसकी वजह क्या थी कि इसमें हमारा कार्बन की वजह से ये कभी चलता था कभी नहीं चलता। तो हमारे ये इसमें पानी जाने की वजह से ये प्रॉब्लम आई। तो दोस्तों आप भी इस तरह से इसको खोलकर रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।